तब एग्जाम हो गया? हाँ जी, हो गया खत्म ये एकदम। कर दे, जो मैटर ऊपर में था तो 2 भाग में था क्या? ऊपर लिखा हुआ था मैटर और नीचे एक बॉक्स में टाइप करना था। हाँ, टाइप करते हुए मतलब ये भी हो रहा था, मूव भी कर रहा था। मेरा कहना कि एक होता है जैसे आदमी सॉफ्टवेयर पर मारता है रूम पर तो वो नीचे ही जस्ट उसके लिखाते जाता है। हाँ वो है कि बॉक्स बना रहता है, ऊपर हाफ भाग में लिखा रहता है, नीचे हाँ, बॉक्स देखिए, एक बॉक्स में लिखा हुआ था फ्रिज, हाँ जो भी लिखना है, हाँ, और दूसरा में टाइप करना था। मतलब पूरा स्क्रीन 2 भाग में बटा हुआ था। अच्छा अच्छा, और क्या स्ट्रोक दिखा रहा था ना? हाँ, स्ट्रोक अंतिम में दिखाया ना। कितना स्ट्रोक मारे आप? मेरा ज्यादा नहीं, 1200 के आसपास। लगता है कुछ ज्यादा स्ट्रोक दे रहा है ना? 1750 है 1750 एक्यूरेट मिनिमम ना, कुछ एक्स्ट्रा भी दिया हुआ है ना? एक्स्ट्रा तो आप जितना मार सकते हो, वो तो आप 3000 मार के आ जाइए। अच्छा अच्छा, उस पे आपका थोड़ी कंट्रोल है उसका। बाकी स्क्रॉलिंग तो हो ही रहा है ना अपने से? हाँ, अपने से स्क्रॉल हो रहा है ना? हाँ, ऑटोमेटिकली स्क्रॉल हो रहा है। और हाईलाइट हो ये रहा है रेड ग्रीन येलो? रेड ग्रीन मेरा येलो ही रहा खाली। अच्छा, आपका येलो ही रहा। ये इतना धीरे कर रहे थे तो येलो ही रहेगा, नहीं तो क्या रहेगा। इसमें मत बैठो। बस यही जानकारी देना था, ठीक है।